नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल आरजी इनोवेशंस में। Please subscribe to my YouTube channel and click on the bell button to get all the updates. दोस्तों, हम लोग YouTube में जो वीडियो बनाते हैं और इसमें जो वॉइस ओवर डालते हैं, ये वॉइस अगर क्लियर नहीं हो तो व्यूअर्स को वीडियो ज़रा सा भी अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि वीडियो में वॉइस अच्छे से अच्छा हो। तो कुछ दोस्तों ने ये मुझसे पूछा है कि हम लोग कैसे अपने वॉइस से नॉइज़ को रिमूव करें। तो वही मैं दोस्तों आज डिस्कस करने वाला हूँ कि अपने वॉइस रिकॉर्डिंग से कैसे आप नॉइज़ रिमूव कर सकते हो और अपने वॉइस को क्लियर कर सकते हो। क्लियर वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए दोस्तों 2-3 चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। रिकॉर्डिंग के टाइम कोशिश कीजिए नॉइज़ जहाँ पे कम से कम हो रिकॉर्डिंग वहीं पे करने का, क्योंकि रिकॉर्डिंग में अगर बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ जाएगा तो वो रिमूव होना मुश्किल है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि सराउंडिंग्स में कोई नॉइज़ ना हो। अगर वहाँ पे फ़ैन चल रहा हो तो आप फ़ैन बंद कर दीजिए। मैं दिखाऊंगा कि फ़ैन चलने से नॉइज़ कैसे बढ़ता है। दूसरा चीज़ ये होता है, रिकॉर्डिंग करने के बाद आपको कोई सा भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर, अच्छा एडिटिंग सॉफ्टवेयर लेके उसमें आपको नॉइज़ रिमूव करना है। तीसरी बात यह है कि रिकॉर्डिंग के लिए आप कोई अच्छा सा माइक्रोफोन का यूज़ करें, क्योंकि माइक्रोफोन में भी साउंड क्वालिटी बहुत इधर उधर होता है। आप सस्ता माइक्रोफोन यूज़ करेंगे तो उसमें वॉइस उतना क्लियर नहीं आएगा। चौथी बात यह है, आप रिकॉर्डिंग के लिए जो साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हो, अगर आप लैपटॉप या अपने कंप्यूटर में रिकॉर्डिंग कर रहे हो या फिर अपने मोबाइल में रिकॉर्डिंग कर रहे हो, तो बिल्ट इन जो साउंड कार्ड और साउंड रिकॉर्डिंग हार्डवेयर उसमें रहता है वो बहुत ही अच्छा रहता है। आप लोग अगर एक्सटर्नल साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हो तो कोई सस्ता वाला, वो 150-200 रुपये वाला साउंड कार्ड यूज़ करेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ आएगा और साउंड सुनने में उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो कोशिश कीजिए आप साउंड कार्ड एक अच्छा यूज़ करने के लिए। अगर आप एक्सटर्नल साउंड कार्ड यूज़ कर रहे हो तो कोई अच्छा वाला साउंड कार्ड यूज़ कीजिए। और अगला चीज़, अगर फिर भी आपके साउंड में से नॉइज़ पूरी तरह से कम ना हो तो अपने वॉइस के पीछे एक बैकग्राउंड म्यूजिक डाल दीजिए, उससे नॉइज़ थोड़ा सा कवर हो जाएगा। तो ये 3-4 चीज़ है जो कि आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ कैसे कैसे क्या करना है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट जो मैं बता रहा था वो मैं पहले डिस्कस कर लेता हूँ कि रिकॉर्डिंग के टाइम जितना पॉसिबल हो सके नॉइज़ फ्री जोन में रिकॉर्ड कीजिए। मैं अपने लैपटॉप में रिकॉर्डिंग करता हूं और रिकॉर्डिंग के लिए मैं ऑडासिटी सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूं। तो यह है दोस्तों वो ऑडासिटी सॉफ्टवेयर जो इंटरनेट में फ्री में आता है, तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। ये रिकॉर्डिंग एंड एडिटिंग के लिए बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है और मैं दिखाऊंगा दोस्तों इसमें रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं। तो रिकॉर्डिंग के लिए इसमें यहाँ पे एक रिकॉर्ड बटन है। ये रिकॉर्ड बटन को आप जैसे ही दबाते हो रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा वॉइस रिकॉर्डिंग हो रहा है इसमें। तो यहाँ पे मैं एक नॉइज़ फ्री जोन में बैठा हूँ, यहाँ आसपास कोई नॉइज़ नहीं है। अगर मैं कुछ ना बोलूं तो आप देख सकते हो ग्राफ वॉइस लेवल शो कर रहा है, इसमें देखिए कोई भी नॉइज़ नहीं है। और जैसे ही मैं यहाँ पे मेरा फैन टर्न ऑन करता हूँ, देखिए फैन का नॉइज़ कितना आता है। देखिए मैं कोई वॉइस नहीं दे रहा हूँ लेकिन ये फैन का नॉइज़ कैच कर रहा है। और जैसे मैं फैन ऑफ कर देता हूँ, देखिए ये ग्राफ लेवल एकदम 0 पे आ जाता है। ये ग्राफ लेवल में कोई भी नॉइज़ नहीं आता है। तो ये है पहली बात जो मैं बता रहा था कि आप कोशिश कीजिए कि जितना भी नॉइज़ फ्री जोन में हो सके आप रिकॉर्डिंग वहाँ पे कीजिए, इससे आपका रिकॉर्डिंग बहुत ही क्लियर होगा। और अगला जो प्रोसेस है उसके लिए मैं आपको दिखाऊंगा कि ये इससे नॉइज़ कैसे रिमूव करते हैं। यह है एक वॉइस क्लिप जो मैंने अपने फ़ैन को ऑन रख के किया है। तो इसमें मेरे वॉइस के साथ साथ फ़ैन का भी काफ़ी नॉइज़ आपको सुनाई दे रहा होगा। तो इसी क्लिप को मैं अभी नॉइज़ रिमूव करके आपको बताने वाला हूँ। तो मैं ये अपना रिकॉर्डिंग स्टॉप कर लेता हूँ और यहाँ से एडिटिंग शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले हमको सिलेक्ट करना होता है एक ब्लैंक रीजियन को। जैसे यहाँ पे फ़ैन का नॉइज़ आपको ग्राफ में दिख रहा होगा, तो पहले हम ये ब्लैंक रीजियन को सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर यहाँ पे इफ़ेक्ट्स में देखिए ये नॉइज़ रिडक्शन का एक ऑप्शन है, तो उसमें हम क्लिक करेंगे। नॉइज़ रिडक्शन डीबी यहाँ पे जो सेटिंग है इसको हम अराउंड 15 रखेंगे, सेंसिटिविटी अराउंड 10 एंड फ्रीक्वेंसी स्मूथिंग बैंड अराउंड 10 to 12। ये सारे वैल्यूज़ मैंने चेक करके यहीं पे बेस्ट रिजल्ट पाया है, तो आप कोशिश कीजिए कि वैल्यूज़ यहीं रखने का। अगर आपको एक्सपेरिमेंट करना हो तो ज़रूर कीजिए, आपको जो भी सेटिंग अच्छा लगे आप उसको रख लीजिए। तो यहाँ पे आके हमको गेट नॉइज़ प्रोफाइल ये बटन को क्लिक करना है।
ये क्लिक करने से दोस्तों क्या होता है, ऑडेसिटी में जो नॉइज़ रिमूवल इंजन है वो डिटेक्ट कर लेता है कि नॉइज़ का कितना लेवल यहाँ से रिमूव करना है। तो हम लोग ये करते हैं गेट नॉइज़ प्रोफाइल, और फिर हमको ये पूरा ऑडियो सिलेक्ट करना होता है, सिलेक्ट ऑल। फिर दोबारा हमको नॉइज़ रिडक्शन में जाना होता है और यहाँ पे हम ओके कर देते हैं। और देखिए यहाँ पे जो नॉइज़ था साउंड में वो पूरा ही रिमूव हो चुका है। तो पहला वाला ऑडियो और दूसरा वाला ऑडियो दोनों ही मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए ये पहले नॉइज़ जब रिमूव नहीं हुआ था तो इसका साउंड कैसा था। यह है एक वॉइस क्लिप जो मैंने अपने फ़ैन को ऑन रख के किया है। तो इसमें मेरे वॉइस के साथ साथ फ़ैन, और ये देखिए ये है ऑडियो नॉइज़ रिमूवल के बाद। यह है एक वॉइस क्लिप जो मैंने अपने फ़ैन को ऑन रख के किया है। तो इसमें मेरे वॉइस के साथ साथ जैसे इसका नॉइज़ क्लियर होता है, ये ऑडियो लेवल थोड़ा कम हो जाता है, साउंड लेवल। तो आपको करना ये होता है, इसको सिलेक्ट ऑल करके, फिर से एक बार इसको सिलेक्ट ऑल करके इफ़ेक्ट्स में एक एम्पलीफाई ऑप्शन आता है, इसको एम्पलीफिकेशन डीबी ये ऑटोमेटिक आ जाता है कितना एम्पलीफिकेशन इसका होना है। तो इसको बस ओके कर देना है और ये साउंड लेवल ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है और इसको आप अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। तो ये है बहुत ही सिंपल सा तरीका जिससे कि आप अपने रिकॉर्डिंग में से नॉइज़ रिमूव कर सकते हो, अपना वॉइस को क्लियर बना सकते हो और अपने यूट्यूब वीडियोज़ या कोई सा भी वीडियोज़, कोई भी प्रोडक्शन आप कर रहे हो उसमें आपके वॉइस को क्लियर बना सकते हो। तो बस दोस्तों ये था आज का वीडियो, ये था आज का ट्यूटोरियल। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा आपको लगा है तो इसको शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे सारे वीडियोज़ के अपडेट के लिए। फिर मिलेंगे दूसरे कोई प्रोजेक्ट या ट्यूटोरियल के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।